नमस्कार दोस्तों, आज हम आप लोगों को फैंसी DLDX सिरप लेकर आए हैं। देख लीजिए, यह सिरप जो है खांसी के लिए काफ़ी अच्छा सिरप है। और इस सिरप की जो प्राइस है दोस्तों, इस समय देख लीजिए, हम आप लोगों को दिखा रहे हैं। इसकी जो प्राइस है मात्र 105 रुपये है। देख लीजिए, और आपको आसानी से 100 रुपये में यह सिरप मिल जाएगा। यह सिरप जो है 100 ml का है, आपको आसानी से प्राप्त हो जाएगा। और आप इस सिरप को किन किन खांसी में सेवन कर सकते हैं। अगर आपको सूखी खांसी, या आपके बलगम वाली खांसी, या आपको सर्दी जुखाम वाली खांसी आती है, तो आप इस सिरप को सेवन कर सकते हैं। आपको यह सिरप कब और कैसे कितने दिनों तक सेवन करना है। तो दोस्तों, आपको अगर सूखी खांसी या आपको किसी भी प्रकार की खांसी आती है, क्योंकि आजकल आप लोग देख रहे हैं जो बुजुर्ग लोग हैं उन्हें बलगम वाली खांसी ज़्यादातर आती है, तो ऐसे स्थिति में उनके लिए काफ़ी अच्छा यह सिरप है। क्योंकि बलगम वाली खांसी को मात्र 3 से 4 दिन में यह सिरप ख़त्म कर देता है। तो आपको यह सिरप कितना सेवन करना है, कब करना है। अगर आपको किसी भी प्रकार की खांसी आती है, या आपको गले में जो जकड़न रहती है, उसके लिए भी यह कारगर सिरप है। तो आपको यह सिरप जो है 10 ml सेवन करना है। यदि आपकी उम्र 10 वर्ष से अधिक है, तो आप इसका सेवन 10 ml कर सकते हैं। यदि आपकी उम्र 10 वर्ष से कम है, तो आप इसका सेवन 5 ml कर सकते हैं। यदि 5 वर्ष से कम बच्चे हैं, तो उनके लिए यह सिरप 2.5 ml है। आप इस प्रकार इसका सेवन कर सकते हैं। आपको सुबह, दोपहर, शाम 3 बार सेवन करना है, मात्र 3 से 4 दिन में। चाहे जैसी खांसी है वह दूर हो जाएगी। किसी भी प्रकार की खांसी रहेगी वह ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों, अगर आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें।